हेलो, राधे राधे, राम राम जी। मैं सुनाने जा रही हूँ अनिरुद्धाचार्य जी को एक भजन। माँ के ऊपर है ये। जो बेटा अपनी माँ को निकाल के अनिरुद्ध बाबा के पास छोड़ आते हैं, कैसे कैसे उनकी वो सेवा करते हैं, छाती से लगाते हैं, उनकी पर सेवा करते हैं, खाना खिलाते हैं, सब कुछ करते हैं, अपने बेटा घर से निकाल देते हैं। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना। अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अपने बेटा ने माँ को घर से निकाला, अपने बेटा ने माँ को घर से निकाला। तूने दिया है सहारा, तूने दिया है सहारा। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अपने बेटा ने माँ को आंसू दिए हैं, अपने बेटा ने माँ को आंसू दिए हैं। तूने गले से लगाया हो, तूने गले से लगाया। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। माँ को तूने बेटा भोजन कराया, माँ को तूने बेटा भोजन कराया। भोजन करा के उनके पैर दबाया, भोजन करा के उनके पैरों को दबाया। माँ को खूब हंसाया हो, माँ को खूब हंसाया। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। बेटे का फर्ज तूने पूरा निभाया, बेटे का फर्ज तूने पूरा निभाया। माँ को दाग लगाया हो। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अनिरुद्ध बेटा अनिरुद्ध बेटा कितनी तारीफ करूं तेरी। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना।